सबसे पहले वीएन एप्लीकेशन को ओपन करना है। ओपन करने के बाद प्लस आइकन पे क्लिक कीजिए। प्लस आइकन पे क्लिक करने के बाद न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक कीजिए। न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक करने के बाद मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में वीडियो की लिंक दे रहा हूँ, आप वहाँ से डायरेक्टली डाउनलोड कर सकते हो। डाउनलोड करने के बाद इसको आपको सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद ओरिजिनल साइज पे क्लिक कीजिए। ओरिजिनल पे क्लिक करने के बाद 9:16 एस्पेक्ट रेशियो सिलेक्ट कीजिए। सिलेक्ट करने के बाद आपको करना क्या है, वीडियो पे क्लिक करना है। वीडियो पे क्लिक करने के बाद इसको ऑडियो में कन्वर्ट करना है, तो यहाँ पर एक्सटर्नल ऑडियो पे क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद में अब इसको ट्रिम करना है, तो ट्रिम करने के लिए सबसे पहले आपको ट्रिम पे क्लिक करना है। ट्रिम करने के लिए आपको 5.5 सेकंड आपको ट्रिम करना है। ट्रिम करने के बाद यहाँ पर क्लिक कीजिए। ट्रिम करने के बाद ब्लैक स्क्रीन आ रहा है, इसको आपको डिलीट करना है। डिलीट करने के बाद प्लस आइकन पे क्लिक कीजिए। प्लस आइकन पे क्लिक करने के बाद वीडियो फोटोज पे क्लिक कीजिए। वीडियो फोटोज पे क्लिक करने के बाद फोटोज पे क्लिक कीजिए वॉल पे क्लिक करने के बाद आपका बहुत सारे फोल्डर आ जाएंगे। आ जाने के बाद इसको सिलेक्ट करना है फोल्डर को सिलेक्ट करने के बाद आपको 8 इमेज को सिलेक्ट करना है। बाद में आपको सारे इमेज को ट्रिम करना है 0.90 सेकंड। तो सिंपल से इमेज पे क्लिक कीजिए। इमेज पे क्लिक करने के बाद ट्रिम पे क्लिक कीजिए। यहाँ पर आपको 90 सेकंड आपको रखना है। 90 सेकंड पे रखने के बाद यहाँ पर सिलेक्ट कीजिए और सारे इमेज को ऐसे ही ट्रिम करना है 90 सेकंड। तो मैं सारे इमेज को ट्रिम कर देता हूँ। नाइन्टी सेकंड रखने के बाद आपका म्यूज़िक जो है वो थोड़ा कट हो जाएगा। हो जाने के बाद आपको म्यूज़िक पे क्लिक करना है। इसको आपको लेंथ लंबी करनी है। लंबी करने के बाद एक इमेज ज़्यादा है तो इसको आपको डिलीट करना है। डिलीट करने के बाद इसको फिर से आपको बड़ा करना है म्यूज़िक को। में आपको ट्रांजेक्शन ऐड करना है, तो सिंपल से प्लस आइकन पे क्लिक कीजिए। प्लस आइकन पे क्लिक करने के बाद आपको सिंपल से जूम इन जूम आउट को आपको रखना है। जो भी आपको अच्छा लगे वो ट्रांजेक्शन ऐड कर सकते हो। ऐड करने के बाद सिंपल से आपको बहुत सारे इमेज दिख रहे हैं। इमेज बाद में आपको सेकंड इमेज पे क्लिक करना है। प्लस आइकन पे यहाँ पर आपको जूम रखना है। ऐसे ही आपको सारे इमेज को आपको ट्रांजेक्शन ऐड कर देना है। लास्ट में आपको हॉरिजन रखना है तो रख सकते हो। रखने के बाद आपको इफेक्ट ऐड करना है, तो सिंपल से आपको एफएक्स पे क्लिक कीजिए। एफएक्स पे क्लिक करने के बाद आपको जो भी आपको अच्छा लगे वो इफेक्ट ऐड कर सकते हो। ऐड करने के बाद आपको ध्यान रखना है जो इफेक्ट है वो पहले से स्टार्ट होना चाहिए। स्टार्ट होने के बाद मैं इसको अब प्ले करूँगा। मैं अब सारे इमेज को इफेक्ट ऐड कर देता हूँ। हमारा वीडियो कंप्लीट हो चुका है। मैं इसको प्ले करूँगा। अब आपको इसको सेव करना है, तो सिंपल से आपको एक्सपोर्ट पे क्लिक करना है। एक्सपोर्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपका वीडियो डाउनलोड हो जाएगा। तो आपको सेव टू गैलरी करना है और आपका वीडियो जो है गैलरी में सेव हो जाएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग।